नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन रिव्यूज में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा टस्पेल येलेस सिरप का रिव्यू। दोस्तों, इस सिरप के बारे में जो भी रोचक सी बातें हैं मैं बताना चाहूंगा। दोस्तों, टस्पेल येलेस बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का कफ सिरप है, जिसके इस्तेमाल से आप अपने चेस्ट में जकड़े हुए कफ को पतला कर सकते हो और वही पतला कफ बाहर निकालने के लिए इसमें बहुत बढ़िया ऐसा मॉलिक्यूल भी है। ये लिवर साल्ब्यूटामॉल, एम्ब्रोक्सोल और गुआनिफेनेसिन से बनी बहुत ही बढ़िया क्वालिटी की सिरप है। अगर आप इसका इस्तेमाल करोगे तो चेस्ट में जमा कफ को आसानी से बाहर निकाल सकोगे। हर किसी उम्र का व्यक्ति इसे इस्तेमाल कर सकता है। ये डिलीशियस ऐसे स्ट्रॉबेरी फ्लेवर में अवेलेबल है, जिसका निर्माण किया है इंडिको रेमेडीज ने। दोस्तों, ये सारी बातें इसके ऊपर मेंशन है, मैं विस्तार से आपको बता रहा हूँ, समझाकर बता रहा हूँ। टस्पेल येलेस सिरप के इस्तेमाल से आप अस्थमा का इलाज कर सकोगे। अस्थमा में ज्यादा कफ निर्माण होता है चेस्ट में, वही कफ को अगर बाहर नहीं निकाला तो वो पेशेंट में कमजोरी आती है। बॉडी के सभी पार्ट्स को ऑक्सीजन सप्लाई बहुत कम हो जाता है, क्योंकि वो कफ ऑक्सीजन लेवल ट्रांसफर होने नहीं देता। टस्पेल येलेस के इस्तेमाल से आप चेस्ट में जमा कफ को बाहर निकाल सकोगे। जहां पर भी कफ होता है वो एरिया साफ होना चाहिए। दोस्तों, बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का इसमें ब्रोंको डायलेटर है, म्यूकोलाइटिक इसमें एजेंट है। लिवोसाल्बुटामॉल और एम्ब्रोक्सोल गुआनिफेनेसिन से बनी यह बढ़िया क्वालिटी की कफ सिरप आपको आसानी से मिल जाएगी, सिर्फ 108 रुपये 90 पैसे में। ये 100 ml की बोतल है। आप इसे ऑनलाइन परचेस कर सकोगे, मेडिकल स्टोर से परचेस कर सकोगे। टस्पेल येलेस नाम याद रखना। सभी पेडियाट्रिशियन, सभी एमडी डॉक्टर्स इसके ऊपर भरोसा करते हैं। रिजल्ट में बेमिसाल ऐसा प्रोडक्ट है। इसे डिजायर्ड अमाउंट में देना चाहिए। 7.5 ml से ज़्यादा बड़े व्यक्ति को नहीं देना चाहिए, नहीं तो कंपन हो सकता है, बॉडी पार्ट्स में कंपन हो सकता है। या फिर इसे सिर्फ डॉक्टर की सलाह से इस्तेमाल करोगे तो फायदा होगा। इसे डॉक्टर की सलाह से इस्तेमाल करना, डॉक्टर ने बताए हुए मात्रा के अनुसार ही इसे लेना है। अगर आपको वीडियो दी हुई जानकारी पसंद है तो लाइक शेयर करना भूलिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।